यहाँ पर भगवान परमात्मा गोपिकाओं का तो बता रहे थे। किस तरह से सत्संगति से भगवान की प्राप्ति होती है इसी गोपिकाओं ने भगवान का किस तरह का संग्रह किया है

अर्थात निषेध इन दोनों को भी छोड़ करके प्रवृत्तम च निवृत्तम च श्रोतव्यम च श्रुतमेव उसी प्रकार प्रवृत्त निवृत्त प्रवृत्त प्रवृत्ति निवृत्त निवृत्ति श्रोतव्य

आनंद और भगवान यहाँ पर बताया क्योंकि तो गीता पहले बताई और तो वही तो हम बुद्ध को बता रहे हैं शब्द भेद करके उसी विषय का स्पष्टीकरण पूर्वक कथन उद्धव जी के आगे कहते हैं और भगवान के शरणागति लो तो ये कहते आगे का श्लोक भी मामे मामे कमेव शरणम मामे कमेव शरणम

मया सह मया कहते भगवान हे अर्जुन हे उद्धव सर्वदेही नाम आत्मा माम एक सब जीवों का आत्मा जो मैं अकेला हूँ उस मुझको ही शरण या ही शरण कैसे सर्वात्मा भाव से सभी प्रकार से मुझे तो माया और मेरे द्वारा ही तू भय रहित होगा अर्थात तुझे कुतश्चित भय न तुझे किससे भी भय की प्राप्ति नहीं होगी ये श्लोक है आप श्लोक तो देखते हो श्लोक देखने के बाद अब इसमें पूरी तरह से छंद का पालन नहीं किया यदि मैं लिखता इसको मेरे हिसाब से तो मैं लिखता शरणम देव मामे कम आत्मा सर्वधिता या ही सर्वात्म भावे तो मैं चेंज कर देता क्या करता शरणम एवं आनेकम ऐसा देता तब वो श्लोक छंद के दृष्टि से उत्तम होता है तो क्यों छंद के ने यहाँ पर अर्थ दृष्टि का आलम्बन करके है विशेषता अब तो सुन। जो महात्माओं ने लिखा हुआ है उसके ऊपर हम अपना बदल न करें क्योंकि उनकी वाणी ही पवित्र मंत्र होते हैं तो इधर उधर भी हो गया तो मन करे हम अपना अपना कुछ लिखना है उसमें हम करें उनमें उनमें कोई छेड़खानी करने की कर, कर प्रयास न करें है वहाँ पर जानते हैं यहाँ पर छन्दना का बारे में श है यहाँ दोनों जगह पर में वीर्घ होना चाहिए था लेकिन न करके यहाँ पर रहा वहाँ ही आए दूसरे दूसरे पाद में तो तीसरे चौथे पाद में बराबर है तीसरे चौथे चौथे पाद में दूसरे तीसरे चौथे में लेकिन पहले पाद में थोड़ा है तो भगवान कहते हैं मुझे आप शरण आओ तो देखो देखो यस्माद एवं भूतो तो भजनक प्रभाव जिस कारण से इस प्रकार का भजन का प्रभाव है इसलिए तस्मा तुम चोदराम स्मृति प्रति चोदराम स्मृति इसलिए तो हम हमने जिस टीका में पहले देखा श्रुति चोदना अर्थात स्मृति प्रति चोदना अर्थात स्मृति इन दोनों का भी त्याग करके वैसे विधि निषेध विधि का त्याग करके निषेध का त्याग करके

स्वती स्वती अनेक प्रकार से कर्मों का विधान करती है, लेकिन ये किसी को भी समझ में नहीं आता। इसलिए क्या? उन सब को छोड़ दो। क्या करना है? वेद शास्त्र विधि मूल मुख्य विद्या आती है। आविद्या स्तव देव बुद्धि विशेष दिव्य विशेष दिव्य बुद्धि है। आविद्या के कारण देव बुद्धि है और वह भी दिन शब्द में लगाती है बस इसलिए हमें वेद वेद का तात्पर्य रूप जो भगवान पर सबको छोड़ कर के वेदी का तात्पर्य मुख्य बजावा में भगवान 28 तो शास्त्र विश्व करे वेदांत श्रवण अर्थ है वही वेदांत श्रवण के लिए मुख्य तात्पर्य अर्थ उसका तो अभी अभी तो हो जाए प्राप्त होने के कारण अविद्या भी निवृत्त हो जाती है वेद शास्त्र कर्म विधान है अविद्या युक्त साधन शरण आत्मा सभी देवियों का जो आत्मा मुझ कोई शरण हो इसका इसका करके आकर क्या क्या करना है हमें सालोरी श्री पुत्र विषय योग्यता शारम पर सांडोनी कर्मठता अक्रमा दिवान मजदा के शरण रहा सब छोड़ो ये सर्व धर्मान वृत्ति जी लिखा है ना तो इसी का व्याख्या है आप पर आओ तो पूरा आप कुछ लोग अच्छा समझ जाएंगे इन सब को श्री पुत्र विषय का ध्यान योग्यता अपनी शान पर और बड़प पर है ना बहुत कैसे ये आदमी कैसा चलता है सुख की रहते हैं ठीक है देखेंगे जैसे नहीं देश्चे। नहीं? देश्चे। नहीं आपको देखकर बता रहे हैं हम क्योंकि आ, समझ में आ जाए इसलिए सबको क्योंकि सीरियप को तो देखना पड़ेगा ना पड़े है ना, नहीं। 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 है, ना? नहीं। नहीं। है किसी को नहीं देते आप बंद करके बताएं क्या ऐसा नहीं होता ना तो देखो ये सब छोड़ करके फिर क्या छोड़े धर्म मान चेष्टा सब को छोड़े सज्ञानता प्रतिष्ठा अनेक प्रकार की निष्ठा और शरण वरिष्ठ मजियारे सबसे बड़ा वरिष्ठ श्रेष्ठ जो मैं उस मुझे शरण आना चाहिए पर सब क्या क्या छोड़कर आना है सांधुन वैदिक लौकिक सांधुन आत्मिक तांत्रिक मज शरण विधारी आदि कर माँ जय सुख पावस इस तरह से शरण आएगा लौकिक कर्म वैदिक कर्म सब कुछ तांत्रिक मांत्रिक सब कुछ छोड़ हो दो हो, भगवान को शरण जाओ ऐसा नहीं होता ना हम किसी व्यर्थ चीजों को शरण जाते है। हम हैं हम अपनी साधना छोड़ते आप कला को शरण दे जाते हो तो कला को धारण करने वाली नहीं होती कला ये आपने को थोड़ा आनंद देगी लेकिन कला उधर नहीं करती कला छोड़ो ऐसा बात नहीं है लेकिन भगवान को शरण निकलो ये मुख्य बात है फिर बाद में करना है कि पकड़ना है वो अपने है, अपने को अपना भगवत तत्व प्राप्ति करने और धार करना है कि नहीं करना वो जो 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 वही जाने उसके अनुसार निकले इसके बिना जन्म मरण

शरण गए तो उसको जन्म मरण नहीं रहता क्योंकि भगवान के प्रताप से ही जन्म मरण का